हाँ हूँ सटे सोचे चलो तो सटो देखा। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, खैरियत ठीक हो, सेहत भी ठीक। मैं थोड़ा फिरा उमर फारूक ते तुसां साडा यूट्यूब चैनल गन्नी फिरा दे पे। कल थोको अस वीडियो दिखाई आई, थ्रेशर लगी रही है, दाने निकले आते, भूं निकला है। हुण उस भूं को इकट्ठा करके ते धड़ बने दे पैन। तुसां धड़ बनती देखो, पानी छोड़ के खाले दे विच उत्थे मतलब पहले गारा शारा बने दे पैन, वातू को धड़ दे उत्ते भूं की धड़ दे उत्ते गारा सटे सन ते बड़ा खूबसूरत सीन है, ज़बरदस्त मंजर। एक बार देख के तो खुश थी। सो वीडियो शुरू करने पे तो वीडियो शुरू करने तो पहले अगर तुसा मेरे चैनल ते नवे ही वे तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर घिनो ते असां शुरू करें पे वीडियो। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। रियाज भाई खैरियत है, ठीक हो? खैर है अब्दुल फरूक। सेहत भी ठीक है? अल्लाह पाक दे। जरा और देख के सलाम कर चा। ठीक है, सेहत भी ठीक है? अल्लाह पाक दे। लगे पे हो? ठीक ठाक। घर तो बना के दिए हैं। हां आज तो मकड़ी डराया बहुए मकड़ी को बजा सटे बना सटा इसना। फसलों की बर्बादी, हर शय की बर्बादी। फसलों की बर्बादी थई है। असां तो आके को क़यामत आ गई, काई समझ नहीं लगी। सच्ची ते जी हां। अच्छा हुन गारा बना पिए हम गारा पर बने जी भाई नु लेपा देसू। अच्छा सही है। वो लतड़ मारो पिछू। लतड़ मारो भाई, लतड़ मारो, लतड़ मारो। ये टाइम जाया ना करो, शाम थी गई वे। सुना हाशिम लगा पिए? आज तक मकड़ी डराया था बहुए हैं। ठीक है, सेहत भी ठीक है? बनाई खड़े गारा। ऐसा ना ठीक है हैं? हाँ ये दोस्तों धड़ खूह दी ये सुबह बनाई ने हुण को पानी छोड़ के लिपेंदे पैन, महफूज करेंदे पैन ताकि राती अगर कोई छुआ अंधार आ वने तो कोई नुकसान ना थी। कासिम खैरियत है? ठीक है, ठीक ठाक। सेहत भी ठीक है? फर्स्ट क्लास। अच्छा आज मकड़ी डराए? अला सच ही थे। धूड़ा पड़ दी थी। धूड़ा पड़ दी थी। सारी कपा खा गई है, सारी 7 किले। 7 किले वही बूटे कहानी बीच कपा का नुकसान थी। उसका फाइनल थी गई। अच्छा आज तो आध घंटा सिर्फ आध घंटा आए, सारी सफाई थी गई। सफाई कर दी थी उसका बिल्कुल। हुण धाड़े फजर बनाई आवे। धाड़ सवेरे बढ़ाई है, ढूंढ ले पेदे पे। हुण लिपेंदे पे ताकि राती जाने कोई आधार शंदार या बिल्कुल कोई मसला मत बन जाए। ठीक है। धंधा नहीं नहीं बेहतरीन है। नहीं पैकेज कौन ही सच्ची थे। हुण किस टाइम उत्ते सटे सो? हुण सटे दे पे लकड़ बनी दे पर। अच्छा ये आगू पखियां बड़े ने। सही है। गारा शारा तैयार करे ने, तो मैं पिछू जो शुरू थी ना ते उते लिपी ना। सही है, ठीक। पानी काट के ये पानी ठीक है, ये पानी खड़ी वाला बनाओ तो लो लतड़ मारो जी छिकी बन तैयार थले रगड़ के उड़े बेटी ये कपड़े भरी से मुंह ही भरी सी ता पर कई बड़ा रात जाओ। बाली ने को समझा यार।
मैं समझांदा पिया छोटे नाले ना कुछ आई नहीं नहीं निंदा आगे हुन सेट थे पई इजा उजा लमो मार ला तेरे लमे नु मार घोसड़ा उले छिकिया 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 चंगी चंगी जोड़ के गोबर मारो गोबर उड़े लगे बजे सूटी तो उड़े लगे बजे ए और एवडी बणी हां हुन सटे सोचे दे चलो तो सटो देखा अग्गा न टपे ओए अग्गा न टपा चलू जाई शुरू ऐसा हूं भाई एगो टोई तैयार दे डनु याला टोई पानी न काट बाड़ा ये तो की के लेपा दीवणी ओले कितारे नहीं हले पाले पानी ठीक करे पैसे नु रलाए ठीक है ले ढेर करे आले नहीं देख ना मारे धरा से घर के ना चला करा दे ऐसे निजाम में करें दे राना झड़ा सानू पता ये बनावणी आई ते इदु छिके है ओ था बाट दी छोड़ दे बनावणी पूरी बहुत भाई ना तो पजा नी ने खिदो पानी सारा ये ता काला बड़ा ते पानी जो खड़ा रावया ये जो तालाब बना सटे घाटा ये लेपे वाली मिट्टी बड़ा सटे पानी रला भी मरे ये पतली होती है वो देखो ठीक बन गई दाढ़ चले वैसी हाँ चल चल साठ मिट्टी भी जनवला तो इसे मिट्टी में रला मिलाए घाटी है मैं पानी बलेंदा पे हमर केराना ये